हेलो दोस्तों, कैसे हैं। उम्मीद करता हूँ सारे दोस्त खैरियत से होंगे। जैसा कि देखेंगे आज हम जो स्कानिया का टूल हमारा टैबलेट है, पैनासोनिक का कंप्यूटर है ये टैबलेट। तो इसको हम जो है अपने कस्टमर को जो है देने वाले हैं, अगर डिलीवरी देने वाले, तो इसको हम अपने घर पे पहले चेक कर रहे हैं। तो जैसा कि देख पाओगे इसकी टैबलेट है, जो इसकी क्वालिटी है बहुत अच्छी क्वालिटी है, जो कि टच स्क्रीन ये रहता है, टच स्क्रीन से चलेगा। इसके अंदर वाईफाई मॉड्यूल वगैरह हर एक चीज़ रहती है, जो कंप्यूटर में रहेगा वो सब कुछ रहेगा। और ये स्पेशल जो बनाया गया है, ये स्कानिया जो हमारे ट्रक आती है उसके लिए बनाया गया है। इससे आप किसी भी गाड़ी को डायग्नोसिस कर पाएंगे और उसका जो भी फॉल्ट कोड है वो देख पाएंगे, क्योंकि इससे काम करना बहुत ही ज़्यादा सिंपल है और बहुत ही ज़्यादा सरल है। अगर बात करेंगे हम इनके प्राइस की, तो प्राइस इसका बहुत ज़्यादा कॉस्टली नहीं होता है। अगर आपको स्कानिया का टूल लेने का मूड बना है या आप जो उसका प्राइस जानना चाह रहे हैं, तो दिए हुए व्हाट्सएप नंबर के ऊपर हमसे संपर्क कर सकते हैं। मेरा नाम उस्मान है, जो कि मेरे वर्कशॉप जद्दा सऊदी अरब में है। अगर किसी भी भाई को कोई तालीम चाहिए या ट्रेनिंग चाहिए या कोई भी टूल चाहिए, मर्सिडीज़ का चाहिए, अदर किसी का चाहिए, ऑटो वीआई चाहिए, हर तरह के डायग्नोसिस टूल हमारे यहाँ ऑर्डर के ऊपर जो है आपको अवेलेबल कराए जाते हैं। तो आज दोस्तों, आज के वीडियो में इतना है। इंशाल्लाह जल्द मुलाकात होगी नए वीडियो के साथ। सारे भाइयों से रिक्वेस्ट है, जिन भाइयों ने अभी तक हमारे चैनल को जो सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करें और अपने भाई को सपोर्ट करें। तो इसका स्कानिया का जो टूल है बहुत ही अच्छा है, बहुत ही ज़्यादा कंपैटिबल है।